हैं आप लोग। ये हमारे पास लोडर है। लोडर के अंदर ये प्रॉब्लम थी कि गुच्छे के अंदर ना कुछ अजीब सी आवाज़ आई थी कट कट की। उसके बाद में भाई ने क्या किया कि पूरा गुच्छा भी चेंज कर दिया, पूरी असेंबली डाल दी, लेकिन आवाज़ बिल्कुल भी ख़त्म नहीं हुई। जैसे ही एक्सीलेटर दे के हम आगे की तरफ निकल रहे थे तो आवाज़ नहीं थी। जैसे ही होल्ड छोड़ते हैं घर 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 की आवाज़ करके ई रिक्शा हमारा रुक रहा था, मतलब अपने एक वेग को ख़त्म करके। तो हमें प्रॉब्लम कहाँ देखने के लिए मिली है कि सारा सिस्टम चेंज कर दिया भाई ने, लेकिन उसके बाद भी आवाज़ ख़त्म नहीं है। तो फाइनली मैं आपको बता दूं, एक छोटा सा फॉल्ट है, हालांकि कोई ज़्यादा बड़ा फॉल्ट नहीं है। इन्होंने सारा गुच्छा चेंज कर दिया है, लेकिन गुच्छा चेंज करने की ज़रूरत नहीं थी, फिर गियर चेंज कर देते तो काम हो जाता। तो उसके बाद में हमें क्या फॉल्ट देखने के लिए मिला है कि जैसे ही हमारी मोटर की शाफ्ट है, आप इसके अंदर देख रहे होंगे, ये देखिए हल्के हल्के ना कट के निशान बने हुए हैं। ये देखिए ये पूरा दांता बिल्कुल कटा हुआ है। बाकी दांतों की बात करूं तो ये देखिए, एक ये कट रहा है, एक ये कट रहा है, हल्के हल्के बारीक बारीक से इसके अंदर दाग आ रहे हैं। जो रीज़न ये क्रिएट करती है कि हमारी ई रिक्शा की जो प्रॉब्लम है वो यही थी कि साफट हमने चेंज नहीं की है और हमने पूरा गुच्छा चेंज कर दिया है। सिर्फ साफट चेंज करने के बाद में प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। ये देखिए नई साफट के अंदर मैं आपको दिखाता हूँ कितनी फ्रेशनेस होती है। ये देखिए ये हमारे पास नई शाफ्ट है, इसके अंदर बिल्कुल भी एक भी दाग नहीं है, क्योंकि नई है तो भाई जाहिर सी बात है दाग होना भी नहीं चाहिए। तो इसी तरीके की फ्रेश होनी चाहिए, चाहे मोटर की शाफ्ट कितनी भी पुरानी हो जाए, दाग नहीं आना चाहिए अंदर की तरफ। अगर हल्के हल्के कटिंग के दाग हैं इसके अंदर तो गियर के अंदर से जैसे ही हम ई रिक्शा को लेकर चलेंगे बिल्कुल स्मूथ चलेगी। उसके बाद में जैसे ही हम होल्ड छोड़ेंगे गर्र की जैसी आवाज़ करके ई रिक्शा हमारी रुकेगी। तो इसका फॉल्ट हम कैसे ठीक करेंगे कि मोटर की शाफ्ट चेंज कर देंगे, उसके बाद में ये प्रॉब्लम हमारी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ मोटर की शाफ्ट चेंज करने से ही हमारा फॉल्ट ख़त्म हो जाएगा। ठीक है गाइस, इस काम को ध्यान से करना है। थैंक यू।